जेमा सवाल नंबर एक है मीरा बाई भक्ति तो तो करती Catters. थी तो एनो जवाब मीराबाई श्री कृष्ण की भक्ति करती थी प्रश्न नंबर बे मीरा बाई को कौन सा धन मिल गया था तो एनो जवाब मीराबाई को राम नाम रूपी अमूल्य धन मिल गया है प्रश्न नंबर त्राण पैरों में घुंघरू देखकर मीरा की सास ने उन्हें क्या कहा तो एनो जवाब है पैरों में घुंघरू देखकर मीरा की सास ने मीरा को कुलनासी कहा त્યાર પછી سوال નંબર 4 મીરાકો વિષ કા પ્યાલા કિસને ભેજા એનો જવાબ છે મીરાકો વિષ કા પ્યાલા રાણાજીને ભેજા ત્યાર પછી પાંચમો કિસકી કૃપા સે મીરાને રામ રતન ધન પાયા હે તો એનો જવાબ સદગુરુ કી કૃપા સે મીરાને રામ રતન ધન પાયા હે प्रश्न नंबर बे जेनी सूचना निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए जेमा सवाल नंबर एक गिरधर गोपाल की भक्ति करते हुए मीराबाई ने किस किस का त्याग किया तो एनो जवाब मीराबाई ने श्री कृष्ण को अपने जीवन का एकमात्र आधार बना लिया था इसके लिए उन्होंने अपना सर्वस्व त्याग दिया था उन्होंने अपने भाई बंधु परिवार तथा नाते रिश्ते के सभी लोगों का त्याग कर दिया था सवाल नंबर बे मीरा के राम रतन धन की क्या विशेषताएं हैं तो है जवाब मीरा ने अपने सदगुरु की कृपा से राम रतन धन नामक अमूल्य वस्तु प्राप्त की थी मीराबाई उसे अपने जन्म जन्मांतर की पूंजी मानती है इस धन की यह विशेषताएं है कि यह न तो खर्च होता है और न कोई चोर उसे चुरा सकता है इसमें रोज रोज सवाई वृद्धि होती है सवाल नंबर मीरा इस भवसागर को किस प्रकार पार करना चाहती है तेना जवाब मीरा बाई को अपने सदगुरु पर अपार श्रद्धा है वे उन्हें ही भगवत भक्ति प्राप्त करने का आधार मानती है वे सत्य की उस नाव पर बैठकर भवसागर पार करना चाहती है जिसके खेवनहार उसके सदगुरु होंगे प्रश्न नंबर सूचना है निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छह वाक्यों में उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक भक्ति के मार्ग में कौन सा संकट आया उससे वह कैसे पार हुई तेनो जवाब मीरा कृष्ण की अनन्य भक्त थी कृष्ण के प्रेम में डूब कर उन्होंने सारी दुनियादारी भुला दी थी मीरा कृष्ण की भक्ति में दीवानी हो गई थी यह सब राणा जी को पसंद नहीं आया उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनके पास भेजा मीरा इससे विचलित नहीं हुई उन्होंने यह जहर हंसते हंसते पी लिया पर इस जहर का मीरा पर कोई असर नहीं हुआ त्यार नंबर बे मीरा के पदों के आधार पर सतगुरु की महिमा का वर्णन कीजिए तो इना जवाब मां लखी सकी कहावत है बिनु गुरु ज्ञान न हो गुरु का महत्व सभी ने माना है मीराबाई ने सदगुरु को बहुत महत्व दिया है मीरा सांसारिक जीवन को त्याग कर अपने आराध्य देव कृष्ण की भक्ति पाकर मगन है वे इसे रत्न की उपमा देती है वे इस अनमोल वस्तु को प्राप्त करने का श्रेय अपने सदगुरु को देती है और कहती है कि राम रतन रूपी धन उन्हें उनके सदगुरु की कृपा से प्राप्त हुआ है सदगुरु की कृपा इस संसार रूपी सागर में नाव के समान है इस नाव में बैठकर मीरा सुरक्षित रूप से इस भवसागर को पार करने के प्रति निश्चित है क्योंकि इस नाव के उनके सदगुरु होंगे इस प्रकार मीरा के पद में सदगुरु को बहुत महत्व दिया गया है सवाल नंबर तरन भक्ति में लीन मीरा को लोग क्या क्या कहते थे और क्यों तो ना जवाब मीराबाई श्री कृष्ण के प्रेम में रंगते रंगते संसार के प्रति विरक्त हो गई थी उन्होंने संसारिकता को बिल्कुल भुला दिया था मीरा श्री कृष्ण के प्रेम में पैरों में बांध कर नाचती थी यह देखकर लोग उन्हें पागल कहने लगे थे वह साधुओं की संगति में बैठती थी यह देखकर लोग उनकी खिल्ली उड़ाया करते थे उनकी सास और राणा को मीरा का भक्तिभाव बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था इसीलिए सास उन्हें कुलनाशिनी कहती थी और राणा को लगता था कि ऐसे प्राणी को जीवित ही नहीं रहना चाहिए इसीलिए उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए विष का प्याला ही भेज दिया था इस प्रकार भाव में लीन मीरा को लोग तरह तरह से संबोधित करते थे त्यार पचीचे प्रश्न नंबर चार उचित झोड़े बनाइए तो सबसे पहला प्रश्न भगत देख राजी हुई जगत देखी रोई पी बीजू मीरा के प्रभु गिरधर नागर हरखी हरखी जस गायो वस्तु अमौलक दी मेरे सतगुरु कृपा कर अपनायो त्यार पी आग प्रश्न नंबर पांच आशय स्पष्ट कीजिए जेमा सवाल नंबर एक है जन्म जन्म की पूंजी पाई जग में सबे खोवायो इना जवाब में आप लखी सकिए कि मीराबाई अपने आराध्य देव श्री कृष्ण के प्रेम की दीवानी है उन्हें प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपने भाई बंधु परिवारजनों और सभी सगे संबंधियों से रिश्ता तोड़ लिया है उन्होंने तरह तरह की बदनामियां सही हैं और लाज शर्म को सबको तिलांजलि दे दी है कहना का अर्थ यह है कि उन्होंने अपना सर्वस्व गवाकर अपने जन्म जन्मांतर की राम नाम रूपी अमूल्य पूंजी प्राप्त की है यह ऐसी पूंजी है जिसका कोई जोड़ नहीं है त्यार पी से सवाल नंबर बे सत की नाव खेवटिया सतगुरु भवसागर तरियायु तो एनो जवाब सच्चाई मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है यदि कोई व्यक्ति सच्चे मन से अपने आराध्य देव का ध्यान करे और उसे सदगुरु का सहयोग प्राप्त हो तो व्यक्ति को भवसागर से मुक्ति पाना कठिन नहीं है मीराबाई को अपने सदगुरु पर अतट विश्वास है उनके लिए सदगुरु की कृपा इस संसार रूपी महासागर में नाव के समान है इस नाव के सहारे वे सुरक्षित रूप से इस भवसागर को पार कर लेगी इस बात का उन्हें पूरा विश्वास है થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો